बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कराची वर्कशॉप से पाक ट्रेन्स के व्यूवर्स के लिए एक नई अपडेट इंफॉर्मेटिव। इस वक्त दो केसीआर के पावर जो हैं वो कराची वर्कशॉप पहुंच चुके हैं और ये टर्न टेबल पर इस वक्त एक 4819 पावर जो है मौजूद है, जो जिसका फ्रंट साइड जो टर्न किया जा रहा है और इसके बाद ये लाइन नंबर 1 पर आएगा और उसके बाद हम इसका मज़ीद इसकी एग्ज़ामिनेशन करेंगे और इसकी आज इनसाइड कैब राइड देखेंगे कि इसकी जो कैब राइड है उसमें क्या क्या अपडेट्स की गई हैं। साथ ही हम आपको ये भी बताते चलें कि ये GMU 15 यानी 1500 आवर्स पावर का ये इंजन है और ये कोई नया इंपोर्ट नहीं किया गया है, बल्कि ये पाकिस्तान में ही जो है वो ऑलरेडी इस सीरीज़ के जो है वो इंजन मौजूद हैं। इसे दोबारा रिन्यू किया गया है, तो काफ़ी अच्छी कंडीशन में इसकी लुक नज़र आ रही है। बॉडी मुकम्मल तौर पर नीट एंड क्लीन है और नया कलर इसका किया गया और कलर इसका वैसा ही है जैसा KCR की कोचेज़ का है। तो आज 16 नवंबर को ये यहाँ पर पहुँचे हैं, तो हम जाते हैं इसके अंदर। ये है जनाब इसकी इनसाइड कैब राइड और पाक ट्रेन्स के व्यूवर्स को ये एजाज़ हासिल है कि आज आते के साथ ही वर्कशॉप के अंदर सबसे पहले पाक ट्रेन के व्यूवर्स जो हैं इसकी इनसाइड कैब राइड लेंगे और ये इसके फैंस हैं और ये इसकी गेजेस हैं और ये इसकी स्विचेस पोजीशन है। इसके साथ ही जो है इसमें एक फायर एक्सटिंग्विश की जो है वो बोतल भी मौजूद है और ये है SA9 हैंडल, ऊपर वाला A9 हैंडल, थ्रॉटल हैंडल और ये फायर एक्सटिंग्विश। और ये हम इस वक्त जो है इस कैब की इनसाइड देख रहे हैं, ये बैटरी चार्जिंग है पोजीशन है इसकी और नीट एंड क्लीन कैब है इसकी मुकम्मल तौर पर। अब इसे जो है बाकायदा प्रॉपर जो है जगह के ऊपर प्लेस करने के लिए इसको हम लेके जा रहे हैं और प्रॉपर जगह पर प्लेस होने के बाद जो कराची वर्कशॉप का स्टाफ है वो इसको अटेंड करेगा कि आया इसमें कोई पेचीदगी वगैरह या कोई फॉल्ट तो नहीं है, क्योंकि ये इस्लामाबाद से चल के यहाँ तक आया है। तो इसको दोबारा अटेंड करने के बाद जो है वो आज ये आउट होगा और ये प्रॉपर लाइन में लग गया है दूसरे लोकोस के साथ। और उम्मीद करते हैं कि KCR वालों के लिए खुशखबरी इंफॉर्मेटिव न्यूज़ है। मज़ीद कोई अपडेट हो इंशाल्लाह ताला हम आपको अपडेट करेंगे। अल्लाह हाफ़िज़।